नमस्कार मी संभाजी कांबळे आपलं सर्वांचं समता मराठी नेटवर्क या मध्ये स्वागत आहे रात्रीपासून होत असलेल्या कंदार शहरासह तालुक्यात मुसळधार पावसामुळे नदी नाल्यांना मोठ्या प्रमाणात पूर आला आहे याशिवाय भादरपुरा येथील मन्याड नदीवरील पूल पाण्याखाली गेल्याने अनेक गावचे संपर्क तुटल्याचे दिसून येत आहेत यामुळे नदीपालिकेच्या अनेक गावांना समस्यांना तोंड द्यावे लागत आहे करिता प्रशासनाने आता तरी मंजूर असलेल्या नवीन पुलाच्या कामाला तात्काळ प्रारंभ करून येथील नागरिकांची होणारी हेळसाण थांबवावी अशी जनमानसातून प्रतिक्रिया उमटत आहे चला आता सविस्तर वर्तमान पाहूया सर्वांना या ठिकाणी आम्ही आवाहन करतोय आवश्यकता असेल तरच घराबाहेर पडा अनावश्यक घराबाहेर तुम्ही पडू नका त्याचप्रमाणे स्वतःची आणि जनावरांची आपण काळजी घेऊन संचाळी पूर्णतः उज्ज झाली असं काही पाहिलं जात त्याचं पाणी प्रवाह टोटल ह्याच्यामध्ये जातो आपल्याला माहित आहे की अहमदपूर आणि परळीमध्ये मोठ्या प्रमाणामध्ये पाऊस चालू असल्यानं अमृत धराचा प्रवाह वाढल्यामुळे बैक लोहा शहरा मध्य नुकसान नुकसान होता है तहसीलदार संपर्क है, है। कार्यवाही कल, कल से जो बारिश चालू हुई सतत ये चार महीने से जो बारिश हो रही मुसलधार बारिश तकरीबन गाँव का संपर्क टूट गया है और यहाँ हमारे ठाकुर साहब बाघमारे साहब जो पत्रकारिता कर रहे हैं हर जगह का अपडेट ले रहे हैं और ये जो भाजपापुर का जो पुल है ये उन्नीस सौ बासठ यानी एक पुराना पुल होने की वजह से अब मैं समझता हूँ इसका भविष्य खत्म होते आया भाई माजी आमदार जी राजूड़े इनका प्रस्ताव था कि नए पुल का यहाँ काम हो लेकिन ये सरकार और ये प्रशासक की लापरवाही की वजह से नया पुल नहीं बना बड़ा इसका पुल तकरीबन नया काम होने के बाद चालू हो गया हो और अभी सख्त भाजपापुर के पुल को इसका भविष्य मेरे हिसाब से ख़त्म होते आया भविष्य में कोई बड़े नुकसान ना हो उससे पहले यहाँ का पुल की तैयारी करना चाहिए सरकार ने इस पर फौरन अभी जो सतत ये तीन दिनों से ये महीने से जो बारिश हो रही है लगातार बारिश की वजह से पूरे इलाके का संबर टूट गया है और यहाँ जितने भी पत्रकार भाई है मेरे हर जो पत्रकारिता कर रहे हैं उन्होंने से उन्होंने हमेशा से सरकार को अलर्ट किया है कि भाई यहाँ जल्द से जल्द एक पुल के निर्माण हो और ये पूरे गाँव जो जितने गाँव है और इससे पहले जो हाईवे जो बनेगा इससे पहले जो लोडिंग गाड़ियाँ थे वो पहले गाड़ियाँ नहीं चलते थे जब का पुल है वो लेकिन आज भविष्य में ये दो चार छः महीने अगर पुल नहीं बनेगा तो ये पुल तकरीबन टूटने के कगार पर है और मैं प्रशासक से विनंती करता हूँ कि इसके इस पर इस कड़ी से कड़ी पहले ध्यान दें इस पर नज़र रखें और जल्द से जल्द पुल का निर्माण करें